Yeah, it's the dominant Pakistan once again, this time in a T20 contest. Outstanding run of play by them, and an easy victory for them at the end of it all. And so well done, Pakistan, and the team, and commiserations to Sri Lanka. At the presentation party, we've got His Excellency Mozam Ali Khan, Pakistan Ambassador to UAE, Mr. Zeeshan Qureshi, Director, Marketing Q Mobile, Mr. Sohail Hamid Khan is Chairman and CEO, J. Junaid Jamshed Middle East, Ms. Rabia Bhatt on behalf of Jubilee Insurance, Mr. Farhan Faridi, Group Head, Retail Jubilee Life Insurance, Mr. Furqan Yunus Pirani, Director, PA Motorcycle. Right, the first award will be given away by Mr. Furqan Yunus Pirani, and it's the PA Motorcycle PA Player of the Match, cash award of $500 to Muhammad Hafiz. 2 for 10 and 25, not out. Mr. Farhan Faridi to please present the Jubilee Best Batsman of the Match, cash award of $500. Shoaib Malik, 42 of 31 balls. Ms. Rabia Bhatt to give the Jubilee Rangreza Best Fielder of the Match, cash award of $500 for catch and a stumping, Sadira Samra Vikrama. Brilliant start. May I invite His Excellency Mr. Mozam Ali Khan to give the Brighter Paints Most Colorful Innings of the Match, award of $500. Shoaib Malik, 42 of 31 balls. Concentrate, Shoaib. Looked a bit lost. Mr. Sohail Hamid Khan to please give away the J. Junaid Jamshed Outstanding Performance. Hassan Ali, 3 for 23, his career best. And the final award of the evening, which is the Q Mobile Man of the Match award of $1,000, Mr. Zeeshan Qureshi, to please present it to Usman Khan Shinwari, 2 for 20. And wonderful bowling analysis. Bowled beautifully with the new ball. Two back-to-back Man of the Match awards for Usman Khan Shinwari. Aayye Khan Saab, baat karte hain kuch. माशाल्लाह आपके लिए तो बहुत आसान हो गया है ये ये बॉलिंग करना क्योंकि जब भी बॉलिंग करते हैं आप मैन ऑफ द मैच अवार्ड लेते हैं बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सबसे पहले तो अल्लाह का शुक्र अदा करूंगा बस रमीज़ भाई रिदम लगी हुई है और कोशिश करता हूं कि जो मेरी बॉलिंग है वही करता रहूं तो अल्लाह का फजल है अच्छी बॉलिंग हो रही है इतना सेल्फ बिलीफ और कॉन्फिडेंस कहाँ से लाते हैं आप बस पीछे से सपोर्ट मिलती है सैफी भाई की और अज्जू भाई की जो कोच है हमारे तो बस वही कहते हैं जो तुम में है वही उसी पे रहो और उसी पे तुम अपनी बॉलिंग करो तो अल्लाह का शुक्र अपनी बेसिक पे रहता हूँ और वही करता हूँ उस बेसिक में गुड लेंथ बॉलिंग भी शामिल है क्योंकि हमने देखा कि बहुत सारे बॉलर्स T20 में वेरिएशन पे डिपेंडेंट होते हैं कभी गेंद आगे कभी पीछे आप ज्यादातर विकेट लेते हैं एक जगह गुड लेंथ पे बॉल करके बस आज अच्छा जोर लग रहा था मेरा और पेस भी अच्छी आ रही थी तो आज कॉन्फिडेंट था कि जिस पेस से और जिस लाइन पे मैं बॉलिंग कर रहा हूँ तो वेरिएशन की जरूरत नहीं थी और इसी पे मेरा स्विंग भी करते हैं कोशिश करते हैं कराने की या सीम पे ज्यादा तवज्जो है जी बिल्कुल नया बॉल मिलता है तो स्विंग कराने की भी कोशिश करता हूँ लेकिन जो मेन चीज होती है कि अपने जो मेरी लेंथ है और लाइन है उसी पे रहूँ बैटिंग भी कर लेते हैं थोड़ी बहुत कर लेता हूँ थोड़ी बहुत से क्या मुराद है मतलब इंशाल्लाह मौका मिला है तो करके दिखाएंगे तो ये अच्छे वक्त पे आप पाकिस्तान टीम में आए हुए हैं क्योंकि एक तो एक विनिंग मोमेंटम है इस टीम के पास और बहुत कुछ सीखने को मिलता है क्योंकि जब माहौल अच्छा हो जी बिल्कुल जिस तरह हमारी टीम चैंपियंस ट्रॉफी जीत कर आए तो एक मोराल था उनका मोराल ऊंचा था और इसी टीम का मैं हिस्सा बना हूं तो पीछे से सपोर्ट भी अच्छा मिल रहा है तो अल्लाह का शुक्र है काफी इंजॉय कर रहे हैं अपने इवेंट को किसके साथ बॉलिंग करने में मजा आता है मेरा फाइनल क्वेश्चन है सॉरी लंबा हो गया थोड़ा सा इंटरव्यू फहीम अशरफ के साथ खैरियत
बस ये कि दोस्ती भी है और उसके साथ बॉलिंग एंजॉय करता हूँ, अगर एक एंड से वो लगा और एक एंड से मैं लगा। बहुत बहुत शुक्रिया आपको, जबरदस्त बॉलिंग परफॉर्मेंस आपकी। थैंक यू। And so, in a nutshell, obviously, a good time to be part of the Pakistan team. That is what the Man of the Match award winner was telling us all in Urdu. And he loves bowling along with Fahim Ashraf. And not only a good bowler, but his mate. And obviously, he's getting a lot of help from the Pakistani bowling coach and the captain. So all is working well for the left-arm pacer. It's been one great find for Pakistan. And now, to the Sri Lankan skipper, may I invite Tisara Pereira to please come forward. Bit of a toughie, bit of a pickle in a way that you're leading a young side which could be good or bad, but today obviously not enough runs once again on the board. Yeah, but if we look back today's match, I think we have to take good positives from our team. But we have to score runs, otherwise we can't win the match. Absolutely, you are correct. I think our bowlers done pretty well. I think they give their 100%. I'm 100% confident we can do something special for tomorrow match. I mean, it is a tough call for some of these young kids to bat well against a bowling side that's been so wonderful in the last year, year and a half. I mean, this is the 23rd time they bowled out an opposition in a T20 contest, which is the most by a team playing T20, which is a record. So not easy managing a bowling side like this. Yeah, absolutely correct. You know, this is one of the best bowling side I have seen for last 1.5 years. I think we had to do some smart things in our batting unit. We'll see what happens tomorrow. I'm 100% confident for my boys. All right, okay, all the best for the next one. Series is still pretty much alive, so good luck. Yeah, thank you very much. Tisara Pereira, the Sri Lankan skipper, and now off to Mr. Sarfraz, the winning captain. Aye, sir, ek aur shandar fatah. 10 ho gayi aapke zimme jo Pakistan ki fatuat hain, sirf aapko jeetna aata hai. Haan, Ramit bhai, sabse pehle to Allah Taala ka shukr ada karenge. I think Ramit bhai, ye puri team ki zabardast effort hai. और आई थिंक ये किसी अकेले लड़की की एफर्ट नहीं, जितने भी लड़के उस वक्त से खेलते हुए आ रहे हैं, तो तमाम लड़के जिस तरीके से मेहनत कर रहे हैं, बॉलिंग में जिस तरह बॉलिंग की जा रही है, जिस तरीके से फील्डिंग हो रही है, बैटिंग आ रही है, आई थिंक पूरा क्रेडिट जो है पूरी टीम को जाता है सारा। 50 ओवर से T20 सबको पता है ये डिफरेंट फॉर्मेट है, मगर क्या चीज अच्छी कर रही है आपकी टीम T20 में? देखिए अभी हम लोग कोशिश कर रहे हैं कि ज्यादा T20 में आपको पता होता है कि लोग ज्यादा हिट मारते हैं, तो हम लोग कोशिश करते हैं कि ज्यादा बेसिक को ही टारगेट किया जाए, ज्यादा चेंजेस नहीं लगे। ठीक है, स्लो बॉल भी करते हैं, बाउंसर भी मारते हैं, वेरिएशन भी करते हैं, लेकिन हम लोग ज्यादा कोशिश ये करते हैं कि बेसिक पर ज्यादा जोर दिया जाए। जाहिर सी बात, जो भी बैट्समैन होता है, अगर बेसिक हमारी अच्छी होगी तो बॉलर जो है हमारे बेसिक पर ज्यादा जोर दे रहे हैं, इसकी वजह से विकेट भी हासिल कर रहे हैं। शानदार बॉलिंग अटैक है, जो भी नया लड़का आ रहा है वो अच्छा खेल रहा है। आप क्या समझते हैं कि इस T20 सीरीज में गुंजाइश है और नए लड़कों को खिलाने की? अरे मुझे डेफिनेटली बिल्कुल गुंजाइश है, लेकिन हम ये देखेंगे कि टीम का कॉम्बिनेशन कैसा जा रहा है, तो उसी के हिसाब से टीम खिलाने की कोशिश करेंगे। लेकिन डेफिनेटली जब भी हमें मौका मिलेगा किसी यंगस्टर को दोबारा मौका देने के लिए या किसी नए लड़कों को मौका देने के लिए, तो जरूर चांस देंगे इंशाल्लाह। आप सोच रहे हैं ऊपर बैटिंग करने का? अरे मुझे बिल्कुल सोच रहा हूँ, लेकिन देखें जो लड़के फॉर्म में उनको फॉर्म को कैरी किया जाए, और इंशाल्लाह मैं तो ये दुआ करता हूँ कि अल्लाह करे जो लड़के खेल रहे हैं ऊपर के टॉप ऑर्डर, जैसे ये आज टारगेट मिला था, तो मेरी ख्वाहिश यही थी कि ऊपर के टॉप ऑर्डर जो है वो रन करें, लंबे लंबे रन करें और अपनी फॉर्म को बरकरार रखें। लेकिन इंशाल्लाह अगर मुझे मौका मिलेगा तो जरूर मैं ऊपर बैटिंग करने का सोचूंगा। और आखिरी सवाल, अपनी बैटिंग से क्या तवक्को करें? मतलब है स्पीड, कंसिस्टेंसी, रन रेट थोड़ा सा बेहतर करें, क्योंकि पाकिस्तान के पहले 6 ओवर्स में अभी भी जो रन रेट है वो खासा उस लेवल का नहीं जैसा कि आपकी टीम का रिजल्ट्स प्रोड्यूस हो रहे हैं। हाँ जी बिल्कुल ठीक है, हम लोग उस पर काफी वर्कआउट कर रहे हैं, कोचिंग स्टाफ हमारा लगा हुआ है कि जो हमारे पहले 6 ओवर हैं उसमें हम विकेट लॉस ना करें, लेकिन एटलीस्ट 42-45-48 रन बनाए, तो इंशाल्लाह उस पर वर्कआउट जारी है। और उम्मीद है कि मेरी भी यही ख्वाहिश है कि हम इस चीज को इम्प्रूव कर सकते हैं, और हमारे बैट्समैन इस केपेबल हैं, जो कि जैसे फखर जमान जिस तरीके से खेलते हैं, अहमद जिस तरीके से खेलते हैं, तो मुझे उम्मीद है कि इंशाल्लाह आने वाले मैचों में इस चीज को हम बेहतर करने की कोशिश करेंगे। बहुत बहुत मुबारक। थैंक यू Sarfraz Ahmed, the winning captain. Obviously everything is working well for him and getting a lot of support from the coaching staff, and well, there is expectancy and hope that some new players will also be introduced, but nothing succeeds like success, so he'd want to continue with the same combination come the second T20 contest as well. So another wonderful, brilliant, clinical performance by Pakistan, and that ends our presentation from down here as well.